हेलो एवरीवन, मैं हिमांशु एनबॉन से। आज हम लेके आए P4.81 वाटरप्रूफ आउटडोर एलईडी स्क्रीन विद वाटरप्रूफ डेमो। आप देख सकते हो ये P Pro सीरीज है, फुल्ली वाटरप्रूफ है। ये सेम आपको डेमो लब गंगा एग्जीबिशन सेंटर इंदौर में देखने के लिए मिलने वाला है। वो भी है 20, 21, 22 दिसंबर 2024। आप 20, 21, 22 दिसंबर को विजिट कीजिए और आपकी एलईडी स्क्रीन बुक कर दीजिए।